हम लोग कर रहे हैं ट्रैक जोगनी वाटरफॉल का। हमारे साथ हमारे कैप्टन भाई खुशबीर भाई और भाई ब्यूटी। यहाँ से चेक करो, ऐसे पतले पतले रास्ते हैं, ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है। देखो थोड़ा तो डिफ़िकल्ट है, ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल आसान है। बट आप सोचो हमारे साथ ग्रुप में बच्चे भी आए हैं, देखो छोटे छोटे बच्चे आए हैं, फैमिलीज़ आई हैं। तो इसका मतलब तो यही है कि ट्रैक को कोई भी कर सकता है। मतलब बच्चा भी, ज़्यादा अगर चलने में दिक्कत है तभी इशू है। हल्की बहुत सांस तो फूलेगी आपकी, बट ट्रैक ईजी है, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से कर सकते हैं।